हेलो एवरीवन। आज मैं बना रही हूँ केले और दूध की रेसिपी। मैंने केले को और दूध को उबाल लिया है। हमने आटा भून लिया था 1 कटोरी, वो भी मैंने डाल के मिक्स कर लिया है। इसका अच्छे से हमें एक डो बना लेंगे। ये देखिए हमने इसका डो बना लिया है। अब इसके गोल गोल पेड़े बनाकर हाथों से प्रेस करके एक इसमें डिज़ाइन बना लेंगे हम चम्मच की मदद से। देखिए इस तरह से सारे डिज़ाइन हम बना लेंगे। अब हमने एक प्लेट ली है, उसमें थोड़ा सा घी लगा करके और उसमें रख दिया है हमने भिगोने में। इसको कवर करके पका लिया है। देखिए कितने अच्छे से पक चुके हैं, एकदम बिस्किट के फॉर्म में आ चुके